सांस छोड़ना, सांस छोड़िए, बढ़िया, एकदम सांस लीजिए, सांस छोड़िए, खूब अच्छा। देखिए मैंने पूरा ट्रैक, दिक्कत नहीं, बढ़िया, सांस लेना है, सांस छोड़ो, थोड़ा खाली करो, जस्ट एकदम, हाँ, रिलैक्स, पीठ के बल, लेट, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, ठीक है, बढ़िया, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसको सर्वाइकल डिस्ट्रक्शन कहते हैं। ये हम अपनी तरफ आपको पुल करेंगे, हम अपनी तरफ खींचेंगे, ठीक है, दबाव नहीं, छोटा सा चीज़ आराम से निकल जाएगा। सांस लेना है, सांस खींचो पूरा, सांस छोड़ो, एकदम हल्का करो शरीर को, बहुत अच्छा, ठीक है, ठीक है, सांस लेना है, सांस छोड़ो, बहुत बढ़िया, नाइस। सांस खींचिए, सांस छोड़ो, आराम से कर लेंगे हम लोग इसको। सांस लेना है, सांस छोड़ो, बहुत अच्छा, परफेक्ट। पैर सीधा कर लीजिए, लेग सीधा करिए, सांस ले, फिर से इसको पकड़ेंगे, लेग स्ट्रेट करेंगे, ये हो जाएगा, ये यहाँ रखेंगे, अंदर घुमाएंगे, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, वन मोर, रिलैक्स, पैर सीधा करिए, ढीला ढीला, थोड़ा सा लेफ्ट शॉट है, एकदम माइल्ड शॉट, बहुत नहीं, चलो ढीला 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 ढीला, सांस लेना है, सांस छोड़ना, वन मोर, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, बढ़िया, ठीक है, सेम चीज इसमें भी करेंगे, ढीला रखना है, ढीला रखो, ढीला रखो, टाइट नहीं करो, टाइट, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, रिलैक्स, ठीक है, एकदम परफेक्ट, हाँ सही, छोड़ना नहीं, एक और ठीक है,
अभी जब आई थी तब से कैसा लग रहा है अभी? आराम लग रहा है अभी? तो ये हुआ बरोबर चलिए थोड़ा एक दो और टाइम करिए। ठीक है, कोई दर्द अभी? कोई दर्द नहीं आए थे? कोई दर्द लेके आए थे? दर्द था अभी कुछ अच्छा लग रहा है? ठीक है।